नमस्कार दोस्तों, रसोई किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं अदरक की बर्फ़ी। ये 250 ग्राम अदरक ले लेंगे। इसको हम छीलकर धुल कर लेंगे। अदरक ऐसी लें जिसमें रेशे ना हो। 2 कप चीनी, 2 चम्मच घी, मिक्सी जार, आधी कटोरी पानी। अदरक को मिक्सी जार में आधी डाल लेंगे। इसको हम दरदरा पीस लेंगे। दरदरा पीस गया है। बाकी की जो बची हुई अदरक है उसको भी डाल लेंगे। देखिए दरदरा है। आधा पानी डाल देंगे। फिर से हम इसको चला देंगे। बीच में एक बार हम फिर से देख रहे हैं, ये पिस नहीं जा रहा था तो फिर से हम पानी थोड़ा सा डाल लिए हैं। अब ये दरदरा पेस्ट नहीं है, बहुत ही बढ़िया देखिए पेस्ट तैयार हो गया है। एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसमें बड़ा टुकड़ा हो तो निकाल लें। गैस को जलाकर हमने कढ़ाई चढ़ा दिया है। घी डाल देंगे। पेस्ट डाल देंगे। सारा पेस्ट हमने डाल दिया है। इसको भूनेंगे इसका पानी सूखने तक, क्योंकि अभी चीनी डालेंगे तो पानी और छूटेगा, इसलिए पहले इसको भून लें। इसमें आप दूध भी डाल सकते हैं। इसको चलाते हुए भून लें। चीनी डाल देंगे, 2 कप चीनी। इसको चलाते हुए पका लेंगे। चीनी पिघलने के बाद इसमें पानी छूटेगा। देखिए कितना गाढ़ा था और ये बिल्कुल पतला हो गया है। देखिए एक छोटा सा टुकड़ा दिख रहा है, उसको निकाल लेंगे। गाढ़ा हो गया है। कलर भी देखिए इसका चेंज हो गया है। चलाते हुए इसको पकाएं वरना ये चिपक जाएगा। एक प्लेट में हमने घी लगा लिया है, जिसमें हम बर्फ़ी जमाएंगे। ये बाकी का घी जो बचा है प्लेट में लगाने के बाद उसको भी डाल देंगे। चलाते हुए देखिए हम गाढ़ा कर लेंगे। एक कटोरी में थोड़ा सा निकाल कर ठंडा करके चेक करेंगे। चलाते रहेंगे। देखिए ठंडा हो गया है। अब इसको चेक करेंगे। ये हल्का चिपचिपा हो गया है, तार बनने लगी है। इसमें की अच्छी गोली बनने लगे जब तक इसको पकाना है। देखिए कलर चेंज हो गया है, थोड़ा सफ़ेद होने लगा है। चारों तरफ से इसको चलाते हुए पकाएंगे धीमी आंच में। दोबारा से हमने निकाल लिया है प्लेट में।
सॉरी, कटोरी में मैंने निकाला था। देखिए गोली बनने लगा है। अब ये जमने लायक हो गया है। हम गैस को बंद करके इसको चलाएंगे। गैस को बंद करके हमने चला रहे हैं। अब इस प्लेट में हम डाल देंगे जमने के लिए। अच्छे से इसको फैला दें क्योंकि ये तुरंत जमती है। देखिए कितनी जल्दी ये सेट हो गई है। पाव भाजी वाले चमचे से हम दाब दिए हैं। इसको काट देंगे छोटी पीसों में। क्योंकि ये अदरक की है तो इसको थोड़ा ही खाना है, वरना ये बहुत गर्म होती है। इस बर्फ़ी को खाने के बाद गर्मा गर्म दूध पिएं हल्दी वाला, बहुत ही फ़ायदा करता है। सर्दी जुकाम से आप बचेंगे। देखिए बर्फ़ी हमारी कितनी बढ़िया सेट हो गई है। अच्छे से ये जमी हुई है। देखिए आवाज़ भी कर रही है। बहुत ही जल्दी ये सूख जाती है। इसको आप डिब्बे में भर के रख दें। देखिए बिल्कुल ये चिपचिपी नहीं है। अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। देखने के लिए धन्यवाद।